नमस्कार, मैं अजय गुप्ता राहत इंस्टीट्यूट की तरफ से आप सबको प्यार भरी नमस्कार। इसके साथ जैसा कि हमने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि हम 19 जुलाई को एक टाइपिंग टेस्ट ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं PSSB के उन बच्चों के लिए जिन्होंने रिटन एग्ज़ाम क्लियर कर रखा है, और इसका एक लाइव व्यू बिल्कुल मेरी स्क्रीन के पीछे चल रहा है। आप बिल्कुल देख रहे हैं कि बच्चों ने बहुत ही उत्साह के साथ इसमें पार्टिसिपेट किया। और मज़े की बात यह है कि बहुत दूर दूर से, जैसे कि जलालाबाद, गुरु हरसाय, फिरोजपुर, मुक्तसर, अरनीवाला और मलोट से बच्चों ने इस टाइपिंग टेस्ट में भाग लिया। और हमारे भी इधर बहुत ही अच्छे और मोतवार इंस्टीट्यूट्स के बच्चों ने यहाँ पे आके अपनी टाइपिंग टेस्ट की परफॉर्मेंस को चेक किया। इसी के साथ मैं उन सभी बच्चों को जो यहाँ पे नहीं आ सके, टाइपिंग टेस्ट नहीं दे सके, उनसे मेरी यही गुजारिश है कि वो अभी अपनी टाइपिंग टेस्ट को छोड़े न, और कृपया लगातार अपनी टाइपिंग टेस्ट की प्रैक्टिस करते रहें। जिन बच्चों ने एप्रिशिएशन अवार्ड लिया वो भी मेरे पीछे आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं अभी आपको। इसी के साथ मैं ये कहना चाहूँगा सभी बच्चों से जो भी इस टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, कृपया एक बार वो पंजाब एग्ज़ाम पोर्टल का, यदि मैं इंग्लिश में बात करूँ तो वह प्रैक्टिस टेस्ट 49, 128, 132, 161 और 171, इसी के साथ पंजाबी का प्रैक्टिस टेस्ट जो है वो 21, 78 और 132, इसे एक बार जाने से पहले, एग्ज़ाम रूम में जाने से पहले इसकी प्रैक्टिस कर लें। कुछ बच्चों का ये पता लगा है कि उनका लिस्ट में नाम नहीं आया, जिनके कारण वो हताश हो चुके हैं। तो मेरी उन बच्चों से ये गुजारिश है कि यदि आज नाम नहीं आया तो ज़रूरी नहीं कि उनका वेटिंग लिस्ट में नाम नहीं आएगा। जब उनका नाम आया तब वो प्रैक्टिस छोड़ चुके होंगे, तो वो अपनी पिछली की हुई मेहनत पे अपने ही हाथों से पानी क्यों फेर रहे हैं। मेरी उनसे यही गुजारिश है कि वो कृपया लगातार अपनी टाइपिंग की प्रैक्टिस करते रहें। इसी के साथ एक बार फिर मैं सभी बच्चों को बेस्ट ऑफ लक कहता हूँ। तहे दिल से राहत इंस्टीट्यूट आपको बेस्ट ऑफ लक कहता है कि अपना बेस्ट परफॉर्मेंस इस एग्ज़ाम में दे के आना, ताकि जो हमारी सरकारी नौकरी का सपना है उसे हम साकार कर सकें। धन्यवाद।